किसान के पास खाने के लिए कुछ नहीं होता है, तो किसान मछली पकड़ने की सोचता है और समुद्र में मछली पकड़ने पहुंच जाता है। तभी किसान अचानक से समुद्र में गिर जाता है। किसान को पानी के अंदर एक बड़े शीप में एक हीरा दिखाई देता है। किसान चौंक जाता है। तभी एक बड़ी शार्क किसान पर हमला कर देती है। किसान हीरा लेकर भागता है कि तभी डॉल्फिन आ जाती है और किसान को बचा लेती है। किसान रोता हुआ घर आ जाता है। फिर लाइक, सब्सक्राइब नहीं